Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Today we will learn design of mechanical system, and in this subject today we will learn MCQ based on EOT crane. So first question is the characteristic of the driver for the crane hoisting and lowering is smooth movement, precise control, fast speed control, all of the above. So correct answer is all of the above. Next, second question is the capacity of the crane is expressed in terms of span, types of driver, tons, none of the above. So capacity of crane is always expressed in terms of tons. Next question is the traveling speed of the crane varies from 1 to 2.5 meter per second, 5 to 10 meter per second, 10 to 20 meter per second, 25 to 40 meter per second. So correct answer is option A, which is 1 to 2.5 meter per second. Next question is, in overhead traveling crane, continued duty motor is used, slow speed motor is preferred, short time rated motor is preferred, intermediate periodic motor is referred. So correct answer is option D, which is intermediate periodic motor is referred. Next question is, a 15 minute rated motor is suitable for light duty crane, medium duty crane, heavy duty crane, or all of the above. So correct option is option A, which is light duty crane. Next is, heavy duty crane are used in heavy engineering workshop, steel plant, or handling plant, all of the above. So right answer option D, which is all of the above. Question number 7, half R rated motor are used for light duty crane, medium duty crane, heavy duty crane, or continuous duty. So correct option is option B, which is medium duty crane. A pole changing type squirrel cage motor used in a derrick has 4, 8 and 24 poles. In this, the medium speed is used for lifting, hoisting, lowering, or landing the load. So correct option is option A, which is lifting. A synchronous motor is found more economically when the load is above 1 kilowatt, 10 kilowatt, 20 kilowatt, 100 kilowatt. So correct option is option D, which is 100 kilowatt. Next question is, in motor, the static frequency changer are used for power factor management, improved cooling, reversal of direction, speed regulation. So correct option is option D, which is speed regulation. Next is, in case of traveling crane, the motor preferred from bottom hoist, AC slip ring motor, Ward Leonard control, DC shunt motor, synchromous motor, single phase motor. So correct answer is option A, which is AC slip ring motor. Next question is, find the width of the cross piece in the outer diameter of hook bearing is 150 mm. So four option is there: 200 mm, 180 mm, 250 mm, and 225 mm. So we have to find here width of the cross piece, outer diameter of hook, hook ka outer diameter diya hua hai 150 mm hook ka outer diameter diya hua hai, aur phir find karenge width of the cross piece. So width of the cross piece ka formula hai B is equal to 1.5 into outer diameter of hook bearing. To 1.5 hai hook outer diameter of hook bearing, 150 rahega jo phir usse multiply karenge to 225 mil jayega. So correct answer is 225, which is option D. Next is question number 13. Find the number of turn on drum for one rope from given data. Number of turn find karna hai drum ka. Number of turn find karna hai drum ka for one rope. Data diya hua hai, maximum lift diya hai 10 meter. Ratio of pulley system diya hai 2. And drum diameter diya 726. Char option is 7, 11, 9 and 6.
तो फॉर्मूला है नंबर ऑफ टर्न ऑन डी ड्रम जेड, जेड इंडिकेट करता है नंबर ऑफ टर्न ऑन डी ड्रम। फिर आ जाता है एच, एच क्या रहता है अपना मैक्सिमम लिफ्ट, मैक्सिमम लिफ्ट दिया अपने को 10 मीटर, तो ये 10 मीटर को कन्वर्ट किया है सेंटीमीटर में जो है 100 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है अपना रेशियो ऑफ पुली सिस्टम, रेशियो ऑफ पुली सिस्टम को इंडिकेट किया है आई से, तो उसका वैल्यू है 2। नेक्स्ट है पाई हो गया, फिर डी, कैपिटल डी क्या है ड्रम डायमीटर विच इज 726 mm से सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया 72.6 एंड प्लस 2। सो इसको कैल्सियम में सॉल्व करेंगे तो आंसर मिलेगा 10.76 विच इज इक्वल टू 11। सो अपना आंसर आया 11, तो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर, ऑप्शन बी अपना करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द ट्रांसमिशन स्टेज इफ द ओवरऑल रिडक्शन रेशियो इज 305। ऑप्शन दिया स्टेज 4, स्टेज 2, स्टेज 1, स्टेज 3। तो अपन को इसमें आइडेंटिफाई करना है जब ओवरऑल रिडक्शन रेशियो 305 रहता है तो ये कौन से स्टेज में रहता है। तो ओवरऑल रिडक्शन रेशियो का स्टेज का ये टेबल है, अगर 5 से 125 के बीच में रहेगा तो स्टेज 1 इंडिकेट होएगा, 25 से 125 के बीच में रहेगा तो स्टेज 2 इंडिकेट होएगा, और अगर 125 से ज़्यादा है तो ये स्टेज 3 में इंडिकेट होएगा। तो यहाँ पे 305 है विच इज़ ग्रेटर देन 125, तो करेक्ट आंसर आएगा स्टेज 3। तो यहाँ पे स्टेज 3 अपना ऑप्शन डी इज़ द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आ जाता है फाइंड द रेशियो पर स्टेज इफ ओवरऑल रिडक्शन रेशियो इज 250। अभी बोला है रेशियो पर स्टेज फाइन करना है, अगर ओवरऑल रेडियस अप ओवरऑल रिडक्शन रेशियो 250 है। ठीक है, ऑप्शन है 6.92, 6.29, 5.92, 7। तो रेशियो पर स्टेज का फॉर्मूला है अंडर रूट 250 और ये भाग 3 रहेगा, 3 अंडर रूट 250। ये 250 वैल्यू अपना ये है ओवरऑल रिडक्शन रेशियो, तो वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे आंसर मिलेगा कैल्सियम में सॉल्व करके तो 6.29 आएगा आंसर। तो अपना करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी विच इज 6.29, तो रेशियो पर स्टेज आएगा 6.29। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 16, फाइंड द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। यहाँ पे एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन फाइंड करना है रोप का। ठीक है, ऑफ डिज़ाइन और होस्टिंग मैकेनिज्म कंसिडरिंग द फॉलोइंग डाटा। स्ट्रेस फैक्टर दिया हुआ है 6, मैक्सिमम टेंशन कितना दिया 26.315 किलो न्यूटन, रेशियो ऑफ डी मिनिमम टू डी दिया है 23, एंड अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस भी दिया है 180 kgf पर mm स्क्वायर। चार ऑप्शन है, इसमें से कोई एक राइट रहेगा। ठीक है, तो स्ट्रेस फैक्टर अपन को दिया हुआ है क्वेश्चन में 6 विच इज़ डिनोटेड बाय n। ठीक है, क्वेश्चन में दिया हुआ है स्ट्रेस फैक्टर 6। नेक्स्ट आ जाता है मैक्सिमम टेंशन भी क्वेश्चन में दिया है विच इज़ डिनोटेड बाय f 26.315 न्यूटन, डी मिनिमम बाय डी का भी रेशियो दिया हुआ है क्वेश्चन में तो इसका भी है 23, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस भी दिया हुआ है सिग्मा यू डिनोट होता है तो 180 kgf पर mm स्क्वायर। ठीक है, तो उसके बाद PSG डाटा बुक 9.1, ठीक है, PSG डाटा बुक 9.1 में देखेंगे तो फॉर 6x37 रोप टाइप में जाके तो वहाँ पे ये फार्मूला मिल जाएगा। ठीक है, ये फार्मूला वहाँ पे मिल जाएगा, P इज इक्वल टू F इंटू σ u/n माइनस S अपॉन ये d आएगा, यहाँ पे d आएगा। ठीक है, स्मॉल d अपॉन d मिनिमम इंटू 36,000। तो f का वैल्यू पता है 26. इसको f का वैल्यू पता है 26.315 न्यूटन। ठीक है, फिर उसका सिग्मा यू का भी वैल्यू यहाँ पर ये 180, इसको कन्वर्ट कर लेना तो ये हो जाएगा 18,000, यहाँ पे भी 18,000 आ जाएगा। एन अपना फैक्टर दिया हुआ है 6 से, d बाय कैपिटल d मिनिमम तो यहाँ पे दिया हुआ है रेशियो 23, तो 1/23 आ जाएगा इंटू 36,000। तो फिर इसको सॉल्व करेंगे तो फिर इसका आंसर मिल जाएगा 33,000
7.09 kgf, जिसको कन्वर्ट कर देंगे टन में जो मिलेगा 33 टन। ठीक है, 33 टन में मिल जाएगा। तो PSG डाटा बुक 9.4 पे जाना, वहाँ पे देखना 33 टन के नियर बाय वैल्यू कौन सा है। तो वहाँ पे नियर बाय वैल्यू मिल जाएगा 35.6 टन। ठीक है, 35.6 टन मिल जाएगा। ये मिलने के बाद उसी रो में देखना फर्स्ट कॉलम, वही रो के फर्स्ट कॉलम में ये डायमीटर ऑफ रोप का एक कॉलम रहेगा, फर्स्ट ही कॉलम रहेगा डायमीटर ऑफ रोप। तो पहले ये 35.6 पहले देखना, ये लास्ट कॉलम में मिल जाएगा, और वही ये 35.6 जहाँ पे जो रो पे रहेगा वही रो को, वही रो का फर्स्ट कॉलम में देखना, वहाँ पे डायमीटर ऑफ रो पे वहाँ पे मिल जाएगा 25 mm डायमीटर, स्मॉल डी मिल जाएगा। एक बार स्मॉल डी मिल गया तो वापस PSG 9.1 पे आ जाना, वहाँ पे ये फार्मूला मिल जाएगा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का फार्मूला मिल जाएगा। ठीक है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का फार्मूला A इज इक्वल टू 0.4 × π/4 d². तो यहाँ पे स्मॉल डी यहाँ से मिली गया जो है 25। ठीक है, तो यहाँ पे 25 पुट करेंगे तो जाके मिल जाएगा आंसर 180.95। ये है फाइनल आंसर अपना 180.95 mm². सो अपना फाइनल आंसर है 180.95 स्क्वायर, यहाँ पे ये वाला फाइनल आंसर मिल गया। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट रहेगा अपना, ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। नेक्स्ट आ जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड दी हाइट ऑफ नट फॉर अ डिज़ाइन ऑफ होस्टिंग मैकेनिज्म। इसमें बोला नट का हाइट फाइंड करना है। ठीक है, पिच दिया हुआ है पी रहेगा, 8 mm रहेगा, नंबर ऑफ थ्रेड भी दिया हुआ है 2 दिया है। ठीक है, और ये 4 ऑप्शन है। तो ये मैंने बताया था फाइंड करना है नट का हाइट फाइंड करना है, जिसको डिनोट करते हैं h/n। पिच दिया हुआ है 8 mm, नंबर ऑफ थ्रेड भी दिया हुआ है 2। ठीक है, तो ये फार्मूला है नंबर ऑफ थ्रेड इक्वल टू हाइट ऑफ नट अपॉन पिच। इसमें सारे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हाइट ऑफ नट मिल जाएगा जो है 16 mm। ठीक है, तो अपना राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी इज द राइट, 16 mm। ठीक है, नेक्स्ट आ जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, फाइंड ब्रेकिंग स्ट्रेंथ ऑफ दी रोप। मतलब यहाँ पे ब्रेकिंग स्ट्रेंथ फाइंड करना है जो है पी फाइंड करना है अपन को। ठीक है, फॉर 6 × 37 ग्रुप का फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा, ये टाइप का रोप का फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा। फॉर डिजाइनिंग ऑफ होस्टिंग मैकेनिज्म फॉर अ गिवन डाटा, लोड ऑन टेंशन पर फॉल, लोड ऑन टेंशन पर फॉल दिया हुआ है। ठीक है, टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ वायर इज सिग्मा यू भी दिया हुआ है, स्ट्रेस फैक्टर या डिज़ाइन फैक्टर भी बोल सकते हैं स्मॉल एन से डिनोट करते, वो भी दिया हुआ है 6 दिया हुआ है, डी बाय डी मिनिमम रेशियो भी दिया हुआ है 1/23। ठीक है, और ये 4 ऑप्शन है, इसमें से एक राइट रहेगा। तो 6 × 37 रोप सिलेक्ट किए, मैक्सिमम फोर्स भी दिया हुआ है, लोड ऑन टेंशन मैक्सिमम फोर्स दिया है 2025 kgf दिया हुआ है, सिग्मा यू भी दिया हुआ है, एन भी दिया हुआ है, डी बाय डी मिनिमम भी दिया हुआ है। सो ये फार्मूला आ जाता है फिर से, ये फार्मूला डाटा बुक का पेज नंबर 9.1 पे मिल जाएगा। ये वापस यहाँ पे स्मॉल डी आएगा। ठीक है, स्मॉल डी आएगा, स्मॉल डी बाय डी मिनिमम, सारे वैल्यूज इसमें पुट कर देना, सब्स्टिट्यूट कर देना, तो यहाँ से आपको पी मिल जाएगा। पी मिल जाएगा कितना, kgf में मिलेगा, उसको टन में कन्वर्ट कर लेना जो है 25.40 टन। तो अपना करेक्ट आंसर है 25.40 टन जो आएगा, ऑप्शन बी इज़ द करेक्ट आंसर। ठीक है, ऑप्शन बी अपना करेक्ट आंसर रहेगा, 25.4045 टन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर 19, बियरिंग स्ट्रेंथ ऑफ वायर रोप डिपेंड ऑन द पैरामीटर लाइक अल्टीमेट स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, मैक्सिमम टेंशन पर फॉल, डायमीटर रेशियो, स्ट्रेस फैक्टर, टाइप ऑफ रोप, ब्रेकिंग स्ट्रेंथ ऑफ वायर रोप फॉर ग्रुप 6 × 19 विल बी कैलकुलेटेड। यहाँ पे पूछा गया 6 × 19 जो टाइप का रोप है इसका फॉर्मूला क्या है, ये किस फॉर्मूले से कैलकुलेट होएगा। तो फिर यहाँ पे 4 फॉर्मूले दिया हुआ है। ठीक है, चारों में से देखना है कौन सा राइट है। तो ये वाला फार्मूला तो आ जाता है अपना 6 × फर्स्ट ऑप्शन ये अपना आ जाता है 6 × 37 का आ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है ऑप्शन बी अपना करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, ऑप्शन बी ये फार्मूला है 6 ×
6 into 19 का ऑप्शन बी इज़ द करेक्ट आंसर। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे अपना सही आंसर राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट आ जाता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। फाइंड डायनामिक कैपेसिटी ऑफ बियरिंग फॉर अ डिज़ाइन ऑफ होस्टिंग मैकेनिज्म कंसिडरिंग फ्रॉम गिवन बिलो डाटा। तो दिया हुआ है 31,584 न्यूटन जो है पी, लाइफ इन मिलियन रिवॉल्यूशन 3.666 ml दिया हुआ है। एज्यूम कॉन्स्टेंट फैक्टर के इज इक्वल टू 3 फॉर बॉल बियरिंग। ठीक है, ये और चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो डायनामिक कैपेसिटी फाइंड करना है, मतलब सी फाइंड करना है अपन को। इक्विवेलेंट लोड पी दिया हुआ है क्वेश्चन में 31,584, लाइफ इन मिलियन रिवॉल्यूशन L90 भी दिया हुआ है क्वेश्चन में। के इक्वल टू 3 फॉर बॉल बियरिंग, कॉन्स्टेंट फैक्टर बॉल बियरिंग के लिए 3 है, ये भी क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो फिर डायनामिक कैपेसिटी निकालना है फॉर्मूला। तो डायनामिक कैपेसिटी के लिए फार्मूला है, ये फार्मूला है। ठीक है, ये फार्मूला पी एच जी 4.1 पे मिल जाएगा, 4.1 पे मिल जाएगा ये फार्मूला। L90 इज इक्वल टू सी बाई पी। L90 का भी वैल्यू पता है, पी का भी पता है, के का भी पता है, तो यहाँ से सी मिल जाएगा। तो सी का वैल्यू आता है 48,700.260 न्यूटन। सो अपना करेक्ट आंसर रहेगा 48,700.260 न्यूटन, ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर।